निखिल, बहुत बहुत बधाई। निखिल वाजपेयी हैं, इनका पहली बार हुआ है, बहुत मेहनत की है इन्होंने। ये बताएंगे कैसे क्या किया, कहाँ पे विभाग में लगे, बताओ भाई। किस डिपार्टमेंट में हुआ है आपका? भाई मैं UPPCL में सिलेक्ट हुआ एग्जीक्यूटिव असिस्टेंट के पोस्ट पर। मेरा नाम निखिल वाजपेयी है और मैं लखनऊ से हूँ। एक्चुअली मैं यहाँ पे PCS की तैयारी करने के लिए आया था, बट बीच में ही मेरा रिजल्ट आ गया कि मेरा UPPCL में रिटन एग्जाम क्वालिफाई हो गया है। तो मुझे ज़रूरत थी टाइपिंग की, हिंदी और इंग्लिश दोनों की, क्योंकि मैंने थोड़ी सी इंग्लिश हिंदी की सीख रखी थी बिल्कुल बेसिक से, बट उसमें वो ना के बराबर ही कहा जाएगा, क्योंकि बस जानता था ये होता है, इसके अलावा कुछ नहीं। तो मेरे सर थे जहाँ मैं कोचिंग कर रहा था PCS की, उन्होंने मैं सजेस्ट किया कि यहाँ पर अलीगढ़ में सबसे बेस्ट जो कोचिंग है टाइपिंग में और शॉर्ट हैंड में, वो सर पढ़ाते हैं, PK सर शॉर्ट हैंड में। तो वही मैं खोजता हुआ उनसे मोबाइल लेकर नंबर पाया और मिला, सर को कांटेक्ट किया और खोजता हुआ मैं यहाँ पर आया। और फिर मैंने अपनी जर्नी स्टार्ट की। सर से मैंने पूछा कि सर कैसे बताइए, कैसे करेंगे, हो पाएगा नहीं हो पाएगा, कितने समय में हो पाएगा। तो सर ने मुझे अच्छे से बिल्कुल गाइड किया कि आप जो है बिल्कुल कर सकते हैं, हो सकता है, क्योंकि आपका हिंदी इंग्लिश दोनों है और दोनों में ये अपनी स्पीड मांगी है, तो समय आपको मिलेगा, थोड़ा सा आपको ज़्यादा मेहनत करनी पड़ेगी, पर हो सकता है। सर ने मुझे दिलासा दिया, स्ट्रेटेजी बताई कि कैसे आप क्या क्या करें। तो जैसा सर बोलते गए मैं वैसे सर करता गया, और जहाँ भी मुझे दिक्कत आई उन्होंने हर बार हर दिन कुछ ना कुछ जो भी कमी निकली एनालाइज करके हर दिन मुझे टिप्स दी कि आप ऐसा करिए, जो कमी हो, जहाँ जो सुधार हो, मुझे पर्टिकुलर गाइड किया रोज का रोज, ताकि मैं ग्रेजुअली इसको इंक्रीज करता गया। और फाइनली आते आते मुझे ऐसा लगा कि हाँ अब मैं कर सकता हूँ, और फिर ऐसा रिजल्ट आया कि जो आपके सामने है। जी। बस ये और ये भी था कि जब मैं जहाँ पे गया था और मेरी काफ़ी घबराहट हो रही थी, तो सर ने मुझे एक पॉजिटिव सलाह दी कि भाई वहाँ जाना तो एक बार मुझसे कॉल कर लेना मुझे, और काफ़ी ऐसी इंपॉर्टेंट टिप्स दी जो वाकई मुझे वहाँ पे काम आई। तो हिडन टिप्स थी, सब कुछ सर नहीं बताते। घबरा तो बहुत रहे थे भी, परेशान मत हो, सब होगा। तो वही सर ने मुझे अच्छे समझाया और कुछ ऐसी टिप्स दी जो नॉर्मली नहीं देते हैं, कुछ ऐसी बातें बताई हमको, सीक्रेट वाली बातें सर सबको नहीं बताते, जब जाता है उसी को बताते हैं। डायरेक्शन अच्छी मिली। हाँ, तो फिर वहाँ मैं गया, तो वहाँ पर जाके फ़ोन किया, घबराहट हो रही थी वहाँ पर मुझे, फिर सर ने कहा कि ठीक है तुम जो अच्छे से दो, बिल्कुल घबराना नहीं। और काफ़ी मेरा मतलब मोरल थोड़ा सा डाउन हो रहा था, घबरा रहा था, पर सर ने ऐसा मुझे समझाया अच्छे से कि जो होगा बिल्कुल बढ़िया होगा, तुमने प्रैक्टिस की है, चीज़ें हैं। तो उनको फील करते हुए हम आगे बढ़े, और फिर मैंने अपना परफॉर्मेंस दिया और वाकई मुझे बहुत अच्छा लगा। और उस समय मुझे ऐसा लगा कि शायद अगर मैं अलीगढ़ ना आया होता, तो सर की कोचिंग ना जाने की होती, कहीं और कर लिया होता, शायद मुझे ऐसा मार्गदर्शन ना मिल पाता और मैं शायद इसको सक्सेसफुल ना हो पाता। क्योंकि हिंदी इंग्लिश दोनों सीखना मेरे लिए, और दोनों में एक अच्छी खासी स्पीड को गेन कर पाना एक लिमिटेड समय में, ये एक बहुत बड़ी बात होती है, जो मुझे लगता है कि सर जैसा गाइड करने वाला पर्सन ही सिखा सकता है दूसरे को। तो मुझे ऐसा लगा, मैं सारा मेरे श्रेय का आभार टाइपिंग का सर को ही देना चाहता हूँ कि अगर मैं यहाँ पे ना आया होता तो शायद मुझे इतनी अच्छी स्किल ना सीखने की मिल पाती और शायद मैं ना हो पाता बेहतर। इसलिए सर का। और आपने हिंदी और इंग्लिश आपको हिंदी और इंग्लिश टाइपिंग सीखने के लिए कितना वक्त मिला था? दरअसल मुझे मिला था तो 2 ही महीने थे, बट धीरे करके एक्सटेंड होते गए और धीरे करके 4 महीने का पीरियड मिल गया, जिसमें मैंने 3 महीने तो प्योर तरीके से टाइपिंग की। फिर किसी दिन कारणवश मुझे एग्जाम थे बीएड वगैरह के, जाना पड़ा, बीच में ब्रेक हुआ। बट सर ने मुझे उस दौरान भी बताया कि जब आपको ब्रेक हो रहा हो तो उस दौरान आप क्या करेंगे। उन्होंने कहा कि आप जहाँ 6 घंटे टाइपिंग रोज करते हैं, बट आप उसमें 1 ही घंटा टाइम कीजिएगा, पर छोड़िएगा नहीं। ये बात मैंने सर की ध्यान रखी, और ऐसा करते करते फिर वो जो दिन मेरे एग्जाम के थे वो भी बीत गए और मेरी कंटिन्यूटी भी ब्रेक नहीं हुई। यानी इसका मतलब आपको 3 महीने का टाइम मिला था इसके लिए? हाँ, मैंने अगर सच कहूँ तो मैं 3 घंटे ही मैंने अच्छे तरीके से प्रिपरेशन की, तो उसमें मेरा दोनों टाइपिंग सर के द्वारा तैयार करा दी गई। जी, कांग्रेचुलेशंस भाई। सर आपसे जी, जो हिंदी की टाइपिंग करी थी आपने, कौन से फॉन्ट में मांगी थी सर? जी, उन्होंने मांगी थी कुर्ती दो 010 या 016 पे। इंग्लिश का तो इंटरनेशनल होता है, तो कोई हो सकता है। इंग्लिश का तो जनरली था जैसा। फाइनली कांग्रेस भाई, बहुत बहुत बधाई, बहुत बहुत बधाई भाई। बहुत घबरा भी रहे थे भाई, काफ़ी दूर से आए, और देखो यहाँ आए तो हमारी कोशिश यही थी, वो इतनी दूर से लखनऊ से आए किसी काम के लिए, तो भाई हमारी सबसे कोशिश ये रही कि भाई जितना हम पे हो सकता है उतना करने की कोशिश करें, फिर नहीं मेहनत करी। बहुत घबरा रहे थे भी, घबरा मत, सब हुआ। कोई एक बार टेस्ट बीच में आ भी गया था,
जी सर, है ना, बीच में उसमें आता वो छूट भी गया, इतना लग समय था कि वो छूट गया, मतलब ये वो कैंसिल हो गया सर। जी हाँ, आगे बढ़ गई वो कैंसिल का होने का मतलब है इनकी घबराहट बिल्कुल आधे से आधे करा दी। उस समय पहले में बहुत घबराहट थी, जी है ना। मैं जो टाइम जो 1-1.5 महीने का एक्स्ट्रा मिला उसमें तो और ज्यादा बेनिफिट हुआ। मैं अब टेंशन मतलब मजा आया। तो ये ऐसा नहीं है। यही बात रही जो इसका चीजें हो तात्पर्य पाई। ये है कि मतलब कि जो सर है सर का और क्लासेस का मतलब कि रिटेन के बाद एक ये ऐसा दौर होता है जिसमें हमारी टाइपिंग निकालना ही जरूरी होता है, क्योंकि इसके बाद उसी पे चीज़ें डिपेंड करती हैं। तो इसका मतलब है कि सर ने अगर किया है इतना, तो पीके क्लासेस का 50% क्रेडिट पीके क्लासेस और सर को जाता है। बिल्कुल, मैं तो 100% कहना चाहूंगा, क्योंकि अगर मैं इस विशेष को लेवल को पार ही नहीं कर पाता वो तो तो मेरी बात सारी है, मेहनत सही भी बात है। बेकार ही हो जाती। तो फर्स्ट स्टेज क्या, सेकंड स्टेज क्या, तो जो फाइनल सिलेक्शन था वो इसी के थ्रू होना था, जिसमें मेरे सर ने बहुत मदद की। और उनका मोटिवेशन, मुझे रोज का मोटिवेशन देना बहुत ही लाभ कर रहा है, मैं तो ये कहूँगा। नहीं, हमारी कोशिश तो यही, हम तो सबको ही देते हैं मोटिवेशन। कोशिश यही रहती है कि जो है हमारा अच्छा हो जाए, बढ़िया हो जाए। बहुत बहुत बधाई आपको। विभाग कहाँ पे मिला है? कहाँ पर जाओगे सर अभी तो सर मेरा प्रयास ये रहेगा कि मुझे पोस्टिंग लखनऊ में मिल जाए। तो मैं एक प्रेफरेंस का एक फॉर्म आता है, उसमें फिल कराया जाता है कि आप किस जोन में जाना चाहते हैं। अच्छा, तो 5 जोन वहाँ पे डिस्काउंट लॉट होंगे, तो उसमें से मैं प्रेफरेंस तो लखनऊ की रहेगी, बाकी ज्वाइनिंग लेटर पे आने पर ही पता चलेगा कि मुझे कहाँ भेजा गया है। अच्छा, जिस दिन जॉइनिंग आओगे हमें बताओगे जरूर भाई, जिस दिन जॉइनिंग मिलेगी हमें बताओगे जरूर। जी सर, मैं ठीक है। लेकिन ये आपकी ये स्पीड थी वो मांगी स्पीड मांगी थी, कितनी स्पीड मांगी थी इसमें? एक्चुअली मेरी इंग्लिश में मांगी थी 35 और हिंदी में 30। तो क्या आप बताएंगे कि हिंदी में कितनी गई थी आपकी? हिंदी में तो मेरी उससे 30 मांगी थी, उन्हें 38 गई थी। वाह, बहुत बढ़िया। 35 मांगी थी, हिंदी में, इंग्लिश में मांगी थी। इंग्लिश की मेरी 30 मांगी थी, वहाँ पे उन्हें 38 गई थी। अच्छा अच्छा। जी। और इंग्लिश की चूंकि सेकेंड टाइम में थोड़ा सा मैं नर्वस ज़्यादा हो गया था, उंगलियां कांपने लगी थी वहाँ पर, तो इसकी वजह से इंग्लिश में मेरी 36 गई थी, 35 मेरी मांगी थी। तो ऐसा हुआ था। और नर्वसनेस की वजह से? हाँ, फर्स्ट वाले में तो नहीं हुआ, सेकंड में थोड़ा आ गया कि चलो एक तो हो गया, दूसरा क्या होगा, तो और थोड़ी बढ़ गई। अगर पहला जी टाइपिंग का जो अंतराल था ये हिंदी का इंग्लिश का, वो उसके बाद ही होना था? मुश्किल से शायद 1 मिनट मिला हो बस। जैसे ही खत्म हुआ तुरंत आप क्लिक कीजिए, दूसरे पे आइए। 5 मिनट की होती हैं, बस इससे खत्म हुआ तुरंत आप दूसरे पे कीजिए, दूसरा कर लीजिए। ज़्यादा गैप नहीं मिलता, 10-15 सेकंड का मान लीजिए बस। बहुत बहुत धन्यवाद बधाई भाई। हमारी तरफ से आपको बहुत बहुत धन्यवाद भाई। आपने इतनी मेहनत करके यहाँ पढ़े, हमारा क्या, हम तो एक जरिया है, हम तो बता रहे हैं। सर जरिया भी नहीं सर, महत्वपूर्ण होता है, मार्गदर्शन भी वरना- बहुत जरूरी होता है। मार्गदर्शन और उसके साथ हौसला देने वाला आप जैसा गुरु हो, तो कोई भी चीज कम समय में बहुत जल्दी ये निकल आप सकती लोगों का है। प्यार है, हम तो कोशिश करते हैं, हम तुम लोगों में मिल के रहते हैं हमेशा। तुम्हारा प्यार रहेगा तो सब कुछ रहेगा। हमारे तो बड़े बूढ़ों का आशीर्वाद है, उसी वजह से मेहनत कर रहे हैं। और बहुत बहुत कॉन्ग्रेचुलेसन, बहुत बहुत बधाई। और भगवान आपकी उज्जवल वैसी कामना करेंगे हम लोग। धन्यवाद, बहुत बहुत। थैंक यू सर, ये आपके लिए- अरे पहले